उसने टॉमी को घर पर छोड़ने की कोशिश की थी, लेकिन शायद वह चुपके से नाव में आकर बैठ गया था। राहुल को गुस्सा आ गया। तू यहाँ क्या कर रहा है? तूने मेरी नाव में जगह घेर ली है। उसने बिना कुछ सोचे समझे टॉमी को उठाया और गहरे समंदर में फेंक दिया। टॉमी पानी में गिरते ही घबराया, लेकिन वह तुरंत तैरने लगा। उसकी आंखों में डर था, लेकिन हार मानने का सवाल ही नहीं था। अचानक समंदर में एक विशाल लहर उठी और टॉमी को अपनी चपेट में ले लिया।